और एक खबर आपको बता दें, दिल्ली एनसीआर में आज शाम 4 बजे के बाद से ही मौसम ने जबरदस्त करवट ली है। तेज आंधी, तूफान के बाद दिन में ही अंधेरा छा गया। शाम 4 बजे के बाद से ही ऐसे हालात बन गए। अचानक से तेज आंधी और धूल भरी आंधी और काले घने बादलों के बीच गाड़ियों की रफ्तार थम सी गई। मौसम विभाग ने अगले 2 से 3 घंटे तेज आंधी और बारिश का अलर्ट जारी कर दिया है। मेट डिपार्टमेंट के मुताबिक, मौसम विभाग के मुताबिक कल यूपी के 26 जिलों में 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से धूल भरी आंधी चल सकती है। तेज बारिश भी हो सकती है, ये प्रेडिक्शन है मेट डिपार्टमेंट का। दिल्ली के द्वारका में किस तरह से देखते ही देखते दिन में अंधेरा छा गया, जी मीडिया संवाददाता निवृत्ति मोहन की ये रिपोर्ट देखिए आप।